mat, mat, ra, rat, ba, bat, fur, fat, her, hat, मम्मा यहाँ पे लाइन है, यहाँ लाइन खींच लो। नाउ लुक दिस कि मैं कैसे बना रही कैट। पहले वन सर्कल लेना है अपने बिग, वरना इसमें आइस नोज नहीं आएगा अगर तुम इतना छोटा सा लिखोगे। ऐसे ऐसे माउथ। अब ये देखो आपने ऐसे बनाने उसके कान ऐसे ऐसे होते हैं। अब आपने क्या करना है, ये मैं सिखाती हूँ। ये मूंछे जो बनी नहीं है ना, ये मूंछे सर्कल करना है, फिर नोज बनाना है, फिर इसके यहाँ से ऐसे कर देना है, ठीक है। फिर ऐसे राउंड कर देना है, फिर बनाना है ये, फिर बनाना है इनकी मूंछे। पहले अप, फिर डाउन, फिर अगेन डाउन। ये देखो अगर ये चिपकेगा तो फिर इसको इरेज नहीं, गोले को भी इरेज करना पड़ेगा, ठीक है। इसलिए चिपकाना नहीं है, यहाँ से करना है, ठीक है। ब्लैक लाइन को टच करना है। ये देखो अब हमने कैसे बनाना है ये कैट, हमने 6 से बनाना है, 6। ये देखो पैर तो मुझे पहले से ही बनाना आता है। ये देखो ऐसे बनाना है, पहले ऐसे राउंड, फिर थोड़ी सी पहले स्टैंडिंग, फिर ऐसे राउंड, फिर राउंड, फिर राउंड, ठीक है। टेल कैसे बनानी है पूछ मेरे को, देखो ये देखो ऐसे बनाना है। अब आ गया हमारा MAT। ये देखो मैं भूल गई थी। ये देखो मेरी मम्मा कह रही है अगर यहाँ पे जगह होती तो फिर जैसे यहाँ पे कहते हैं तो फिर यहाँ पे M का आएगा, फिर यहाँ पे आएगा, फिर यहाँ पे ना मैट आपने कैसे बनाना है मेरे को देखो मम्मा, डिजाइन का मैट। ये देखो ऐसे बनाना है, ठीक है। गलती होगी मेरे से। ऐसे वाली मैट बनाओ। ठीक है, आपने ऐसे मैट बनाना है, फिर इसके अंदर क्रॉस कर देना है। ये देखो अब मैंने क्या किया, ऐसे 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 बहुत सारा झाड़ा निकलना है, ठीक है। जैसे मैं निकाल रही हूँ 1 2 3 4 तक आपने रोक देना है, ज्यादा नहीं बनाना है। यहाँ पे नहीं बनाना है, नो इट्स रॉन्ग। सीधे पे आपने यहाँ पे ही बना। ये छोटा बड़ा नहीं करना, और छोटा बड़ा करोगे ना तो फिर गंदी लगेगी लाइटिंग। अगर एक छोटा लिखोगे तो फिर छोटा ही लिखो, ठीक है।
ये देखो, अपनी मम्मा से मत पूछना, मेरा वीडियो ही देखना, फिर आएगा आपको, ठीक है। अब ये देखो, मैंने आधे बना लिए, अब आधे बना रही हूँ मैं। जब तक यहाँ तक होगा नहीं, तब तक तुमने करते रहना, ठीक है। अब आ गया हमारा रैट अच्छे से देखो, अगर आपको बनाना नहीं आएगा तो फिर आपकी भी मम्मा मारेगी। जैसे मेरे को बनाना नहीं आया था तो फिर मम्मा मेरी भी मारती है, अगर मेरे को कुछ बनाना नहीं आता तो। अब चलो देखो, मेरे को आते हैं रैट, क्योंकि मेरी मम्मा ने सिखाया है। ये देखो, पहले स्मॉल राउंड, फिर बिग, फिर इस बिग राउंड में ऐसे स्टैंडिंग कर देनी है, फिर इसको भी, फिर यहाँ पे जो है ना, इसको छोड़कर फिर यहाँ पे डॉट लगा देना है, फिर ऐसे कर देना है, फिर यहाँ से भी ऐसे कर देना है। क्या बनाई? तो फिर आपने ऐसे नहीं करना है, रॉन्ग, दिस आर रॉन्ग। तुमने ऐसे करना है, फिर ऐसे राउंड, फिर इसके अंदर ला दोगे तो फिर राउंड कर दो। ये देखो बन गया। अब हमने क्या करना है वो मैं बताऊंगी। आइस कहाँ बनानी है मैं बताऊंगी, यहाँ, ठीक है। अगर आप आइस को यहाँ चिपका दोगे तो फिर आइस, जैसे हमारी आइस यहाँ चिपकी नहीं है ना, तो फिर माउस की भी आइस यहाँ नहीं चिपकी थी। ऐसे करना है। अब ये देखो, इसको कलर कर देना है, इसमें ऐसे कर देना है राउंड। ये क्या बन गया? RAT रैट। RAT दोबारा बना, रैट। मैं देख रही हूँ मम्मा कि आप नहीं बना रही हो, रैट बना रही हो। कुछ ना कुछ रह जाए। ये देखो, बैट आपने ऐसे बनाना है, ठीक है, ऐसे लाइन को बराबर खींचनी है। ये देखो ऐसे। मेरे साथ साथ लिखो, फिर आपकी मम्मा मारेगी, मार कर लिख पाएगी, जैसे मेरी मम्मा लिखवाती थी पहले छोटे में, ठीक है। ये देखो, डिजाइन बना दो इसके अंदर। फिर ऐसे बच्चे मारते हैं ना, वैसे बनाती हूँ मैं इसके साथ। मेरी मम्मा के लिए फैट बना, तो फिर आपने फैट यहाँ पे नहीं बनाना है, यहाँ पे बनाना है। FAT होते हैं ना, तो ये देखो, ये क्लिक करना, ठीक है। पहले थोड़ा सा स्मॉल करना है ना, थोड़ा सा बिग करना है। सॉरी, मम्मा ने ऐसे आइस नहीं सिखाई थी, मैं आपको दूसरी आइस बना के सिखाती हूँ जो आपको आए। स्टैंडिंग माउथ बना दो, चलो बनाओ, हो गया। फैट कैसे बनता है? फैट होता है मोटा, इसलिए इसका मोटा टमी बना दिया मैंने। आप भी बनाओ। ये देखो, यहाँ से, यहाँ कोना है ना, यहाँ से हाथ बनता है। और हाँ, ये देखो, अब बन गया ना फैट। हेड तो मुझे आता है, यहाँ पे हेड बना, ठीक है। पतला सा बनाना है, पतला ऐसे। जब ये आएगा तो फिर ऐसे स्टैंडिंग कर फिर राउंड करना। अब ये देखो, ये हो गया।
अब ये लाइन हो गई तो फिर अब ये लाइन होगी।